ये तो मैं भी कर सकता हूँ। हाँ। पकड़ लिया। गंदा। रिचर्ड, पकड़ो उसे। पकड़ लिया। रिचर्ड, सॉरी, गलती से मिस्टेक हो गई। चलो भी मैक्स, तुम कितना धीरे उड़ते हो। धीरे? रुको, अभी बताता हूँ। वो तो ठीक है, पहले पकड़ के तो दिखाओ। मैं तुम्हें अभी पकड़ लूंगा। ऐसा तुम्हें लगता है? मैं तो चला। रिचर्ड, मुझे पकड़ के दिखाओ। रिचर्ड, हम बहुत ऊपर आ गए हैं। सुनो, ऊपर उड़ने से मना किया गया है। चलो भी। वो बहुत सोचते हो तुम। नहीं, हवा बहुत तेज है। वापस चलो। डरपोक, इतनी हवा से कुछ नहीं हुआ। गड़बड़ हो गई। पकड़ लिया। तुमने नहीं, मैंने तुम्हें पकड़ने दिया। ओ अच्छा। मैं तो डाइविंग की नई टेक्निक आजमा रहा था। वैसे अच्छा कैच था। डैड बुला रहे हैं। जल्दी चलो। हम रिचर्ड को यहाँ छोड़कर नहीं जा सकते। वो बहुत छोटा है। मैं उसे उठा लूंगी। ओहो, बात को समझो ऑरोरा। ये दिन तो आने ही वाला था। तुम एक बहुत अच्छी माँ हो और तुमने उसके लिए जो हो सका सब किया, लेकिन वो अफ्रीका तक का सफर नहीं कर पाएगा। वो एक चिड़िया है, बगुला नहीं। हाँ।